जब तेरे गुरु जी आवे तो मेरे पास बुला के लाना। परमात्मा ने जाना ही था तो मंदोदरी की रानी थी, रानी को एक नौकरानी का आदेश था। सबसे पहले यही प्रार्थना रखी कि प्रभु हमारी राधा की रानी बहुत अच्छी है, मंदोदरी नाम है, और वो कह रही थी कि आपके गुरु जी को यहाँ बुला के लाना, मैं विचार सुनूंगी उनके। परमेश्वर ने कहा बेटा देखो आप नौकरानी और वो रानी, और मैं वहां जाऊँ, इसका पति जो राम है वो महाभिमानी, और बेटी वहां जाने से तो हथौड़ा तो इसमें पड़ता हुआ दिख ही नहीं रहा। लेकिन भगवान